हम सबों का फेवरेट कोल्ड कॉफ़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। स्वागत है आप सबों का मोलीज किचन में और उम्मीद करती हूँ रेसिपी पसंद आएगी। तो यहाँ लिया है मैंने इंस्टेंट कॉफ़ी पाउडर। आप किसी भी ब्रांड का कॉफ़ी पाउडर ले सकते हैं और मिक्सर जार में हम ऐड करने वाले हैं कॉफ़ी पाउडर और चीनी इक्वल प्रोपोर्शन पे ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने जितना कॉफ़ी लिया था उतने ही मैंने चीनी ली है और अब इसको मिक्सर जार में हम करने वाले हैं मिक्सी में ट्रांसफ़र और अब इसका हम एक फ़ाइन पाउडर तैयार करने वाले हैं। तो ये देखिए हमारा फ़ाइन पाउडर कुछ इस तरीके का दिखेगा। तो एकदम फाइन पाउडर हो गया है तैयार। थोड़ा सा धुआं निकल रहा है क्योंकि ये हमारा पूरा ड्राई मिक्सचर है। अब इसमें मैं 2 आइस क्यूब डालूंगी और इनको फिर से मैं फेंटने वाली हूँ। स्पीड को है कम ज़्यादा करते हुए मेंटेन करना है और लगातार नहीं करना है, अदरवाइज़ हमारा मिक्सचर जार गर्म हो जाएगा। तो ऑन ऑफ करते हुए करीबन 7 से 8 मिनट लगे हैं और हमारा इस तरह का मिश्रण हो गया है तैयार। इसमें डाल रही हूँ मैं वनीला आइसक्रीम, 2 स्कूप डाला है और इसको फिर से हम फेंटने वाले हैं। अब इसके बाद मैं अमूल फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ, 1/2 कप डाला है, इसको भी फेंटा है। और अब चलिए हम इसको सर्व करते हैं। तो ग्लास लिया है, उसमें मैंने चॉकलेट सॉस डाला है और उसके बाद इसमें हम डालने वाले हैं थोड़े से आइस क्यूब और इसके बाद मैं एकदम चिल्ड डालने वाली हूँ मिल्क, 1/2 ग्लास मिल्क डाला है। और अब इसके ऊपर जो हमने कॉफ़ी का मिश्रण तैयार किया था मिक्सचर जार में उसे डालेंगे। तो ये इसको मैंने यहाँ कर दिया है पोर। अब इसके ऊपर और डिलीशियस बनाने के लिए मैं यहाँ पे वनीला आइसक्रीम के क्यूब्स डाल रही हूँ, स्कूप डाल रही हूँ सॉरी। और अब इसके ऊपर थोड़ा सा डाल देंगे फिर से हम चॉकलेट सॉस। खाने में बहुत ही यम्मी लगेगा और पीने में तो वाह मज़ेदार। इसके ऊपर आप चाहें तो किटकैट या चॉकलेट्स भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे किटकैट था तो किटकैट डाल दिया है। उम्मीद करती हूँ आज की ये ईजी कोल्ड कॉफ़ी की रेसिपी पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।